ये योगी बाबा का उत्तर प्रदेश है। यहां ना अपराध चलेगा और ना अपराधी बख्शे जाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अपराधियों के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति अब गाजियाबाद में दिखाई दे रही है, क्योंकि गाजियाबाद में अब सिर्फ एनकाउंटर नहीं, बुलडोजर भी गरजने वाला है। सूर्या चौहान हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद के घर पर प्रशासन ने ऐसा एक्शन लिया है जिसने पूरे इलाके में सनसनी फैला दी है। ढोल बजवाकर अनाउंसमेंट, लाउडस्पीकर से चेतावनी और फिर गेट पर चस्पा हुआ बुलडोजर का नोटिस। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, क्या बुलडोजर एक्शन तय है या अभी खेल बाकी है? गाजियाबाद के खोड़ा इलाके में इस वक्त माहौल बेहद गर्म है। बकरीद के दिन हुए चर्चित सूर्या चौहान हत्याकांड के बाद अब प्रशासन पूरी तरीके से एक्शन मोड में दिखाई दे रहा है। थाना खोड़ा क्षेत्र के नवनीत विहार में रहने वाले सूर्या चौहान की 28 मई को चाकू मारकर हत्या कर दी गई थी। आरोप था कि मुख्य आरोपी असद ने अपने साथियों के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया। इलाज के दौरान सूर्या की मौत हो गई और इसके बाद पूरे इलाके में जबरदस्त आक्रोश फैला हुआ है। परिजनों ने आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की थी। पुलिस ने 5 लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया है और फिर शुरू हुई मुख्य आरोपी असद की तलाश। 31 मई को पुलिस और फरार चल रहे असद के बीच मुठभेड़ हुई थी। पुलिस का दावा है कि एनकाउंटर के दौरान असद को गोली लगी और उसकी मौत हो गई, लेकिन मामला यही नहीं रुका। अब प्रशासन ने असद के घर को लेकर बड़ा कदम उठाया है। सोमवार को प्रशासनिक टीम भारी पुलिस बल के साथ नवनीत विहार में पहुंची। मौके पर तहसीलदार, उप जिलाधिकारी और कई अधिकारी मौजूद थे। फिर जो हुआ उसने पूरे इलाके का ध्यान खींच लिया। ढोल बजवाकर पूरे मोहल्ले में अनाउंसमेंट कराया गया कि असद का मकान अवैध कब्जे की जमीन पर बना है। इसके बाद घर के बाहर नोटिस चस्पा कर दिया गया। नोटिस में साफ लिखा गया कि मकान मालिक को 15 दिन के भीतर अपना जवाब उप जिलाधिकारी कार्यालय में पेश करना होगा। अगर तय समय के अंदर जवाब नहीं दिया गया या कब्जा खुद नहीं हटाया गया तो फिर प्रशासन बुलडोजर चलाकर ध्वस्तीकरण की कार्रवाई करेगा। इतना ही नहीं, नोटिस में यह भी कहा गया कि बुलडोजर कार्रवाई का पूरा खर्च भी मकान मालिक से ही वसूला जाएगा। जिला पुलिस के द्वारा समय समय पर अपराधियों के सत्यापन की कार्रवाई की जाती है। इसके लिए यूपी पुलिस में एक यक्ष ऐप का भी डेवलप किया गया है, जिसके थ्रू हम सभी अपराधियों का सत्यापन करते हैं। इसी एक क्रम में आज मैं डीएम साहब, डीसीपी सिटी और जो पूरी टीम्स हैं। अब सबसे बड़ी चर्चा इस बात को लेकर हो रही है कि आखिर प्रशासन ने 15 दिन की मोहलत क्यों दी। दरअसल कानूनी प्रक्रिया के तहत किसी भी निर्माण को अवैध घोषित करने और ध्वस्तीकरण से पहले नोटिस देना जरूरी माना जाता है। प्रशासन आरोपी पक्ष को जवाब देने का मौका देता है ताकि बाद में कार्रवाई अदालत में चुनौती न बन सके। लेकिन इलाके में लोग इसे सिर्फ कानूनी प्रक्रिया नहीं बल्कि बुलडोजर एक्शन की उल्टी गिनती मान रहे हैं। मौके पर बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात रहा। ढोल और लाउड स्पीकर से हो रहे अनाउंसमेंट को सुनकर आसपास के लोग घरों से बाहर निकल आए। देखते ही देखते मौके पर भीड़ जमा हो गई। प्रशासन ने साफ कहा है कि जिले में अवैध कब्जों के खिलाफ अभियान जारी रहेगा और किसी भी अपराधी को सरकारी या सार्वजनिक जमीन पर कब्जा नहीं करने दिया जाएगा। अब उधर सूर्या चौहान के परिवार ने प्रशासन की कार्रवाई पर संतोष जाहिर किया है। परिवार पहले से ही असद के घर पर बुलडोजर चलाने की मांग कर रहा था कि आज जिला पुलिस के साथ में एडिशनल सीपी साहब, डीसीपी सिटी साहब और पूरी टीम यहाँ पर आई है और जितने इस खोड़ा क्षेत्र में 14 हिस्ट्री शीटर हैं और अन्य जो अपराधी हैं उन सभी का सत्यापन करने के लिए हम लोग आए हैं। और चूंकि आप सभी लोग अवगत हैं, शासन के स्पष्ट निर्देश हैं कि इस प्रकार के अपराधियों के प्रति जीरो टॉलरेंस रहना चाहिए और जो अपराध से अर्जित संपत्ति आदि है उस पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। तो सबके सत्यापन के लिए राजस्व की टीम भी यहाँ पर है और लगातार ये अभियान चलेगा और किसी भी दिशा में जो अपराधी तत्व है वो अपराध से अर्जित आय से संपत्ति करते हैं उस पर भी हम लोग कार्रवाई करेंगे। अपराध के विरुद्ध तो कार्रवाई होगी। अब पूरे गाजियाबाद में यही चर्चा है कि क्या 15 दिन के बाद असद के घर पर सचमुच बुलडोजर चलेगा? क्या प्रशासन और बड़े एक्शन की तैयारी में है? और क्या यह मामला अब सिर्फ हत्या का नहीं बल्कि अपराधियों के खिलाफ सख्त संदेश देने का प्रतीक बन चुका है? एक तरफ एनकाउंटर, दूसरी तरफ बुलडोजर की तैयारी और अब पूरे यूपी में इस केस को लेकर राजनीति और सामाजिक बहस तेज हो गई है। आपको क्या लगता है?
क्या अपराधियों के खिलाफ जिस तरह से बुलडोजर एक्शन की कार्रवाई की जाती रही है या फिर अब की जाएगी, क्या ये सही है? क्या अपराध करने वालों के खिलाफ ऐसे सख्त एक्शन सही मिसाल है? कमेंट करके अपनी राय जरूर शेयर करें। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें।